Assalamu alaikum student, hope you are fine. Today we discuss about the cardiovascular system. You know the cardiovascular system is the important system in our body. In this lecture we discuss about how we physically assess the patient come with the cardiovascular problem and what question we are asked to the patient and what the important test we are conducted when the patient is come with the cardiovascular problem. First we will discuss about what is the normal anatomy and physiology that you have already studied in previous classes, and now next further we will discuss about what is the physical assessment parameter you assess the cardiovascular system and what important tests are conducted when the patient have the problem with cardiovascular system. In cardiovascular system examination we are divided into the different part. The first part is the assessment of the cardiovascular function, which is further divided into the health history, physical assessment, and physical assessment is divided into the inspection, palpation, percussion and auscultation, and then other laboratory test. Then the further there further we diagnostic like the ECG, echocardiography, x-ray and extractors. So the first we discuss about what is the anatomy and physiology of the cardiovascular system. The cardiovascular system, you know, is an important system that circulates the blood to the whole of the body and we back the deoxygenated blood and it passes through the lungs and then further it is oxygenated and it circulates to whole of the body. The further is to pump the blood to the tissue to the supply the oxygen and carbon nutrient and remove the carbon dioxide and the metabolic waste. So the first oxygen poor blood, deoxygenated blood in the body into the right atrium, enter into the right atrium from the right atrium, it is entered into the right ventricle, from the right ventricle it is entered into the lungs, from the lungs it is oxygenated blood and they enter into the left atrium, and in the left atrium it is entered into the left ventricle, from the left ventricle it is entered into the aorta, and then in aorta it is divided into the different part and it circulates the blood to the all of the body as it is. So this is the normal circulatory system in our body. The blood supply to the heart is included, it's included supplied through the coronary artery, and they have the different branches of the cornea to be supplied the blood to the heart. As you show in the diagram, there are the different type of the artery which supply the blood to the heart, and the interior structure of the heart, there are the different walls which is present, and it is a mitral aortic valve and and tricuspid valve. These, you know that the what is the tricuspid valve, with the tricuspid valve which is present between the right atrium to the left ventricle, and then the mitral valve that is present between from the left atrium to the left ventricle, and then the pulmonic and the aortic valve. So this is the normal anatomy and physiology of the cardiovascular system. The further what is the parameter which assess the patient come with the cardiovascular system? The first is we discuss about what is the socio-cultural history. In socio-cultural history, we discuss about what is the age of the patient. If the age of patient is higher, above 40 or 50, there is a more chance to have a problem with the cardiovascular system. Then the sex in male is the more chance to have a cardiovascular problem, and then the occupation, educational level, and the marital style. These are all the factors we discuss when the patient is come with their cardiovascular system. We also discuss about the patient previous history, if the patient had the any previous disease and any previous surgery which is related to the heart. Then the family history, if there is any family history of blood pressure and diabetes mellitus and other diseases which is related to the heart. What are the signs and symptoms we discuss about with the patient if they have the problem with cardiovascular system? If the patient is come with the cardiac problem, we discuss about their pain. If the patient is complain they have the chest pain, then the pain may be also the angina pectoris pain, myocardial infarction pain, and the further, and the also patient come with the dyspnea, shortness of the breath, and edema, weight gain, palpitations, fatigue, and the dizziness. When we discuss about the chest pain, we discuss about what is the location of the pain, radiation of the pain, characteristics of the pain, intensity, onset, duration, precipitating. So these are the factor we discuss about the pains. In location of the pain, we identify what is the back of the region of the pain, and the radiation we also from the radiation we also discuss and identify the what are the main causes of the pain has it here. In pain, to check the pain, we use the different type of the parameter. That is the numeric pain intensity and the simple description intensity
scale and the visual analog scale. And the visual analog scale in this way see the different shape is to the patient, and that from 0 to 10, 0 mean no pain and 10 mean severe pain. And whenever we assess the chest pain, if we identify the location of the pain, then we identify what is the back the reason of cardiovascular system. For example, if the patient have the pain of the sternal and the retrosternal pain and spreading across the chest and maybe radiating to the inside of the arm like this, so that the patient have the angina pectoris, and duration is the 5 to 15 minutes. आ जाते हैं हमारे पास patient के pain जो होती है वो हमारे पास substernal area में radiate कर रही है हमारे पास, ठीक है, patient के jaws की तरफ लग, तो main the patient have the angina pectoris. So the location identification, so the location, duration or precipitating factor is most important to identify the reason what is the disease of the patient has. Similarly, if the patient have the pain of the substernal pain over the pericardia and maybe spread widely through the out the chest and maybe in the shoulder and head may be present and its duration is greater than 15 minutes, then the patient has the myocardial infarction. So these table is very important, very important to identify what is the exact cause of the pain. This is the pleuritic chest pain, esophageal pain, anxiety pain. Next, the patient has the syncope palpitation, edema, pitting edema. The edema, if the patient pitting edema, if pitting edema is dead, when pressing the skin of the patient, it ek gada sa ban jata hai hamare paas, theek hai, to isse hum kya kehte hain, pitting edema. तो इसको भी आइडेंटिफाई करने के हमारे पास एक स्केल्स है हमारे पास, ठीक है, जिसे हमारे पास क्या कहते हैं, इसमें 1 to 4 दिया गया हमारे पास. 1 का मतलब माइल्ड पीटिंग एडिमा, मतलब अगर आपकी फिंगर आप पेशेंट को करते हैं हमारे पास, और अगर 1 mm आपकी फिंगर जो होती है वो हमारे पास पेशेंट 2 mm फिंगर जो होती है पेशेंट के अंदर स्किन के अंदर चली जाती है, उसका इसका मतलब क्या है, इसको माइल्ड पीटिंग एडिमा. लेकिन अगर इसको स्किन को प्रेस करती हूँ और 6 mm जो होती है वो पेशेंट की स्किन के अंदर आपकी फिंगर चले, तो इसका मतलब पेशेंट को क्या हमारे पास बहुत ज़्यादा डीप फिटिंग एडिमा है. बैकअप रीजन आपकी बहुत ज़्यादा है, ये आपको डायग्राम में भी नज़र आ रहा है हमारे पास, ठीक है. नेक्स्ट हमारे पास चेक एक्सट्रीमिटीज़. अब पेशेंट हमारे पास कार्डियोवास्कुलर प्रॉब्लम के साथ, तो हमें एक एक्सट्रीमिटीज़ चेक करते हैं हमारे पास, ठीक है. यानी पेशेंट की हमने चेक करनी है कि नमनेस नहीं है, टिंगलिंग नहीं है, कोलनेस तो नहीं है. पेशेंट को क्या पूछना है कि आपके हाथ सोए तो नहीं रहते हमारे पास, ठीक है, और आपकी मूवमेंट हाथ की सही है, चीज़ों को अच्छी तरह आप ग्रिप कर लेते हैं. और फिर पेशेंट को हमारे पास देखना है कि डिजनेस जब सोते हैं तो आपको कफ तो नहीं होते, बिल्कुल सीधा रहते हैं, सांस का मसला तो नहीं होता हमारे पास, ठीक है. एकदम से जब उठते हैं तो सांस का मसला तो नहीं होता. तो ये सारे क्वेश्चन आपने पेशेंट से पूछने हैं, पेशेंट अगर आपके पास कार्डियोवास्कुलर डिसऑर्डर के साथ आते हैं हमारे पास, ठीक है. पेशेंट विद कार्डियक सिस्टम आ जाते हैं हमारे पास, ठीक है. वुमेन्स आर मोर लाइकली टू प्रेजेंट विद द एटिपिकल सिम्टम माइकल देन दे आर वुमेन आ जाते हैं हमारे पास, ठीक है. और डिफरेंट तरह के ये पॉइंट्स हैं जो हमने को रिलेट करें हमारे पास अगर पेशेंट विद कार्डियोवास्कुलर सिस्टम के साथ आता है, ठीक है. इसी तरह सेवेरिटी ऑफ द चेस्ट डिसकंफर्टेबिलिटी ऑफ यूजेस आ जाते हैं, पुअर कोरिलेशन बिटवीन द लोकेशन एंड एक्टिविटी ऑफ द पेन आ जाते हैं. तो ये वाले क्वेश्चन जो होते हैं आपने जी माइंड में रखने हैं जब पेशेंट आपको कार्डियोवास्कुलर सिस्टम के साथ आ जाते हैं. हेल्थ परसेप्शन और मैनेजमेंट के लिए करेंगे क्या, डू यू हैव एनी हेल्थ, जब पेशेंट को आता है तो आपने पूछना कि आपके पास कोई हेल्थ का प्रॉब्लम तो नहीं है हमारे पास, ठीक है. हेल्थ रिसेंटली 5 साल में आपको कोई ऐसा हेल्थ में चेंज तो नहीं आया, मतलब आपका वेट गेन या लॉस हुआ, या आपके खाने या भूख वगैरह में कोई चेंजेस तो नहीं आए, तो ये सारी चीज़ें आपने पेशेंट से पूछनी है. आप स्मोकिंग बहुत ज़्यादा लेते थे, कम लेते थे, कि अब आपने बिल्कुल छोड़ दिया, और आपके हमारे पास खाने की ईटिंग हैबिट क्या है हमारे पास, ठीक है. ज़्यादा आप जंक फूड तो नहीं लेते भाई, तो ये सारी चीज़ें आपने पेशेंट से पूछनी है हमारे पास, ठीक है. तो रिस्क फैक्टर कौन कौन से हमारे पेशेंट विद हार्ट डिजीज, रिस्क फैक्टर हमारे पास दो तरह, एक हमारे पास मॉडिफाइबल और एक नॉन मॉडिफाइबल. मॉडिफाइबल वो होते हैं हमारे पास, यानी जिनको हम चेंज कर सकते हैं, मतलब पीरियड ऑफ द टाइम अगर हम उन पर कंट्रोल करें तो वो रिस्क फैक्टर नहीं रहते हमारे, तो हमारे पास मॉडिफाइबल. नॉन मॉडिफाइबल यानी ये हमारे पास रिस्क है या इसका हम चेंज नहीं सकते, जैसे कि अगर फैमिली हिस्ट्री में आ रहा है कि इनको कोई हार्ट का मसला आ रहा है, मतलब ऐसे होता है कि जिनको हाइपरटेंशन फैमिली में रन कर रही है हमारे पास, कहते हैं इंक्रीजिंग एज है हमारे पास, ठीक है, जेंडर है मेल में ज़्यादा है. तो ऐसे फैक्टर जिनको हम चेंज नहीं कर सकते वो नॉन मॉडिफाइबल रिस्क फैक्टर. मॉडिफाइबल यानी जिनको हम अगर अपनी डाइट प्लान अच्छा करें, एक्सरसाइज करें, वेट रिडक्शन करें और करें, तो इनको हम मॉडिफाई अगर करें तो ये इसके हमारे पास चांस जो होती है वो हमारे पास फिर कम हो सकते हैं हमारे पास, ठीक है. नेक्स्ट हमारे पास पेशेंट अगर कार्डिक प्रॉब्लम के साथ आता है, चेस्ट पेन है, तो इसका आपने कौन कौन से क्वेश्चन करने हैं, इससे लाइक चेस्ट पेन, चेस्ट डिसकम्फर्ट ऑन जाने, तो पेशेंट से आपने पूछना है कि पेन है, पेन की लोकेशन क्या है हमारे पास. पेन जब होती है तो आप क्या महसूस करते हैं, हैवीनेस प्रेशर फील करते हैं हमारे पास, ठीक है. और फिर पेशेंट को एक आपने एनालॉगस स्केल से दिखा दे रहा है हमारे पास, ठीक है, यानी पेन स्केल जैसे प्रीवियस में बताया. तो पेशेंट से पूछना कि आपको किस हमारे पास डिग्री की पेन हो रही है हमारे पास, ठीक है.
और फिर क्वेश्चन आपने पेशेंट से पूछना है जो पेन हो रही है तो आपको जब एक्सरसाइज करते हैं तब पेन होती है, स्ट्रेस में पेन होती है कि वैसे नॉर्मल रूटीन में पेन होती है हमारे पास, ठीक है। और पेन जब आप रेस्ट करते हो तब रिलीफ हो जाती है या हमारे पास, ठीक है, कि मेडिसिन लेते हो तब आप लेते हैं। और फिर पेशेंट से पूछना कि पेन जो है वो आपकी रेडिएट कर रही है कि नहीं कर रही है हमारे पास, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन जब आपने पेशेंट से पूछने हैं तो ये सारे क्वेश्चन आपने पेशेंट से पूछने हैं हमारे पास, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास पेशेंट से डिफरेंट तरह के इसके न्यूट्रिशन हैबिट के बारे में भी पूछना है कि इसके हमारे पास डाइटली हैबिट क्या है हमारे पास, ठीक है, और एक्सरसाइज वेट लॉस क्या है हमारे पास, ठीक है, हाइपरलिपिडीमिया ये सारे देखिए, लास्ट प्रीवियसली पेशेंट को कोई डिजीज़ तो नहीं रही है, सोडियम इंटेक क्या है, कोलेस्ट्रॉल का इंटेक क्या है, हाइट एंड वेट इसके क्या है, ओवर द पीरियड ऑफ द टाइम क्या क्या इसमें चेंजेस आएंगे हमारे पास, ये न्यूट्रिशन से रिलेटेड आपने क्वेश्चन पेशेंट से पूछने हमारे पास, ठीक है। नेक्स्ट इसका एलिमिनेशन यानी जो हमारे पास ओवर द पैसेज ऑफ द टाइम जो होती है इसके हमारे पास ब्लड एंड हैबिट में कोई चेंजेस नहीं तो नहीं है, जो स्टूल पास हो रहा है इसमें कोई कलर तो चेंज नहीं हो रहा हमारे पास, ठीक है, रात को उठ को आपको यूरिन तो नहीं आता हमारे पास, ठीक है, और फिर हमारे पास आपके फ्लूइड कंटेन में हमारे पास एडिमा तो नहीं हुआ हमारे पास, ठीक है, तो वॉल्यूम इंक्रीज बाय द किडनी में कोई मसला तो नहीं हुआ हमारे पास, यूरिन आपको बहुत ज़्यादा तो नहीं आता, प्यास आपको बहुत ज़्यादा तो नहीं लगनी, तो इस तरह के क्वेश्चन आपने पूछने हैं। फिर एक्टिविटी और एक्सरसाइज के पूछना कि आपके 24 आवर में आपकी एक्टिविटीज़ क्या क्या है हमारे पास, एक्सरसाइज आप कितना करते हो हमारे पास, ठीक है, और कितनी देर आप एक्सरसाइज करते हो तो आप थक जाते हो हमारे पास, ठीक है, और क्या स्टेयर्स चलते हो तो आपको सांस चढ़ जाता है तो नहीं। फिर स्लीप और रेस्ट का पैटर्न भी पेशेंट से पूछना है कि हमारे पास इसका स्लीप और रेस्ट का पैटर्न इसका कैसा है हमारे पास, यानी अगर लास्ट 6 मंथ में कोई चेंजेस तो नहीं आ गया हमारे पास, ठीक है। फिर पेशेंट जो होते हैं वो देखना है कि हमारे पास अपने डिजीज़ को कैसे परसीव करते हैं, अपने फैमिली को कैसे परसीव करते हैं, अपने बहन भाइयों को कैसे परसीव करते हैं, अपनी सोसाइटी को कैसे परसीव करते हैं हमारे पास, ठीक है। पेशेंट की मेमोरी को भी आपने चेक करना है हमारे पास, ठीक है। और फिर पेशेंट अपने आप को फिर रोल एंड रिलेशनशिप को दूसरे को कैसे लेते हैं हमारे पास, ये सारे, क्योंकि इसे अगर पेशेंट को कार्डियोवास्कुलर डिजीज़ है तो ये हमारे पास एक लॉन्ग टर्म डिजीज़ है हमारे पास, ठीक है, इसमें स्पोर्ट्स की फैमिली सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है हमारे पास, लाइक आपको हाइपरटेंशन है तो हमारे पास फैमिली में बहुत ज़्यादा केयर रखनी पड़ेगी कि इसको ऐसी डाइट प्लान दें, एक्सरसाइज का ख्याल रखें, इसको बहुत ज़्यादा स्ट्रेस ना दें, तो ये सारी स्ट्रैटेजी जो होती है नर्स को हमारे पास प्लान में रखनी चाहिए पेशेंट से क्वेश्चनिंग करते हुए हमारे पास, ठीक है। नेक्स्ट और फिजिकल असेसमेंट, जो फिजिकल असेसमेंट करनी है तो आपने इफेक्टिवनेस ऑफ द हार्ट एज अ पंप देखना है हमारे पास, फिलिंग वॉल्यूम प्रेशर कार्डिक आउटपुट कंपनसेटरी मैकेनिज्म आपने चेक करना है हमारे पास, ठीक है। जब आप पेशेंट को हमारे पास हेड टू टो एग्जामिनेशन करेंगे, इसमें जनरल अपीयरेंस, हेड टू टो पूरा स्किन का एग्जामिनेशन करना है हमारे पास, ठीक है, हेड टू टो पूरा इसके स्किन का कलर देखना है कि हमारे पास पेलर तो नहीं है, साइनोस तो नहीं हुआ, स्किन का हमारे पास टर्गर चेक करना है, टेम्परेचर चेक करना है हमारे पास, ठीक है, ब्लड प्रेशर चेक करना है हमारे पास, ठीक है, ब्लड प्रेशर नॉर्मल है, नॉर्मल से कम है, ज़्यादा ऑर्थोस्टैटिक हाइपरटेंशन है, फिर आर्टेरियल प्रेशर है, जुगलर वीनस प्रेशर है, हार्ट की साउंड चेक करनी है हमारे पास, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आपने चेक करनी है पेशेंट के, नेल्स देख रहे हैं, नेल्स पेशेंट के क्लबिंग नेल्स तो नहीं है हमारे पास, ठीक है, नेल की शेप आपने चेक करनी है, अगर डिफरेंट वेरिएशन आ रही है तो उसमें बताना है कि क्या क्या वेरिएशन है हमारे पास, ठीक है, पेशेंट को एबनॉर्मलिटी कोई क्लबिंग नेल्स तो नहीं है, जैसे कि डायग्राम में आपको नजर आए, क्लबिंग वेन इज एसोसिएटेड विद द डिक्रीज ऑफ द ऑक्सीजन, यानी कि पेशेंट को हाइपोक्सिया हुआ हुआ है हमारे पास, ठीक है, तो इसमें भी पेशेंट के क्लबिंग नेल्स है। फिर पेशेंट का कैपिलरी रिफिल टाइम चेक करना है, कैपिलरी रिफिल टाइम इस तरह के पेशेंट की अपनी स्किन को थोड़ी देर के लिए पिंच करके रखना है हमारे पास, ठीक है, और फिर छोड़ दें, देखना कि कितनी देर में वो येलो से दोबारा रेड होती है, तो इसे हमारे पास कैपिलरी रिफिल टाइम कहते हैं हम। यूजली कैपिलरी रिफिल टाइम में हमेशा कितना होता है हमारे पास, 2 सेकेंड होता है हमारे पास। फिर हमने इंस्पेक्शन नेक पे देखना है, इसमें आपने क्या देखना है हमारे पास, कैरोटिड आर्टरी एंड जुगलर वीनस प्रेशर को आपने चेक करना है हमारे पास, ठीक है, कि पेशेंट की जो ये वीनस प्रेशर आ रहा है, जुगलर वीनस प्रेशर आ रहा है, वो आपका हमारे पास नॉर्मल है कि नहीं है हमारे पास, ठीक है, वो आपने चेक करना है हमारे पास, ठीक है। और नेक्स्ट जुगलर वीनस प्रेशर को आपको हमारे पास कैसे चेक करना है, आपने पेशेंट को लटा देना हमारे पास बेड पे आके 30 to 45 degrees के एंगल पे हमारे पास, ठीक है, फिर एक रूलर लेना परपेंडिकुलर टू द चेस्ट, एंगल ऑफ द स्टर्नल एंगल आ जाता है, एंगल ऑफ लुईस आ जाता है, डायग्राम में आपको नजर आ रहा है। फिर थर्ड, फोर्थ एंड फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस आपने मेजर करनी है पेशेंट की, आइडेंटिफाई करना हाइज ऑफ द जुगलर वेन पल्सेशन हमारे पास कहाँ से आपकी आ रही है। फिर दूसरा एक आपने स्केल लेना जो कि हॉरिजॉन्टल है, मेजर करना है डिस्टेंस इन दोनों के, मैम कहते हैं नॉर्मल JVP जो होती है वो लेस देन 3 centimeters होती है हमारे पास, ठीक है, आ जाती है हमारे पास, जैसे डायग्राम में आपको नज़र आ रहा है हमारे पास, ठीक है, यानी नॉर्मल जो उसकी लेंथ कितनी होगी हमारे पास, पेशेंट को 45 degrees पर लटा देना, परपेंडिकुलर स्केल लेना, फिर इसके हमारे पास हॉरिजॉन्टल स्केल थर्ड, फोर्थ एंड फिफ्थ इंटरकोस्टल ले, जहाँ पे आपको मैक्सिमम प्रेशर आएगा, तो वो हमारे पास क्या है, जुगलर वीनस प्रेशर है हमारे पास, ठीक है। और ये जुगलर वीनस प्रेशर हाई भी हो सकता है, लो भी हो सकता है, हाई किन केसेस में होगा, अगर पेशेंट को राइट साइड कंजेस्टेड हार्ट फेलियर है, कंस्ट्रक्टिव पेरिकार्डाइटिस है पेशेंट को, तो इन केसेस में पेशेंट का JVP जो होता है वो रेज आएगा हमारे पास, ठीक है। अगर लो JVP है तो इसका मतलब पेशेंट को क्या है, हाइपोवॉल्यूमिया। फिर पैल्पेट करना है कि हमारे पास कोई नड्यूल्स वगैरह जो थे वो पेशेंट के हमारे पास नड्यूल्स स्वेल वगैरह तो नहीं हुए हमारे पास, किसी तरह की स्वेलिंग तो नहीं है, तो इस तरह आपने पल्पेट करना है हमारे पास, ठीक है, किरोटिड जो होते हैं उसको आपने पल्पेट करना है।
फिर इसी तरह जुगलर वेन को भी आपने पेलपेट करना है, जो हमारे पास जो पल्स आ रही है इसका हमारे पास रिदम कैसा है, नॉर्मल है कि ए रिदमीज आ रही है हमारे पास, ठीक है, एक तरफ से एकदम से बहुत ज़्यादा बाउंडिंग पल्स आ रही है हमारे पास, ठीक है, एक तरफ से स्टॉप हो जाती है, तो ये पल्स भी आपने चेक करनी है हमारे पास, ठीक है। फिर पेरिकार्डियम को आपने कब पेलपेट करना है हमारे पास, ठीक है, इसमें नॉर्मल सेंड ये सारा आपने असेसमेंट कम्प्लीट होते हैं वो आप अपने असेसमेंट वाले सब्जेक्ट में पढ़ोगे। यहाँ पे आप सिंपल आपको हिंट में बता रही हूँ कि क्या क्या आपने चेक करना है हमारे पास, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास पेल्पेशन है हमारे पास, ठीक है, डिफरेंट कर। फिर अस्कल्टेशन है, अस्कल्टेशन में आपने हार्ट की साउंड का चेक करना है हमारे पास कि हार्ट की साउंड जो हो रही है वो आपकी सही आ रही है कि नहीं आ रही है हमारे पास, ठीक है। हार्ट की साउंड में डिफरेंट तरह की साउंड है, S1, S2 साउंड, S3 साउंड, S4 साउंड है हमारे पास, ठीक है। नॉर्मल आपने इसमें अपने F1 के सब्जेक्ट में पढ़ी हुई है, ठीक है। अब ब्लड प्रेशर मैय करते हुए हमारे पास डिफरेंट तरह की बातों को आपने रिकॉर्ड करना है कि ब्लड प्रेशर मैय करते हुए आपने जो कफ लेना है वो हमारे पास अप्रोप्रिएट साइज अकॉर्डिंग टू द पेशेंट का लेना है हमारे पास, ठीक है। द कफ साइज शुड हैव द ब्लैडर विथ एटलीस्ट 40% एंड द लेंथ एटलीस्ट 80% ऑफ द लिम्फ सर्कमफेरेंस। एवरेज अडल्ट कफ इज 12 to 14 cm वाइड होना चाहिए और 30 cm लॉन्ग। ये आपको MCQs में पूछ रहे हैं कि वैसे भी आपको आइडिया होना चाहिए कि जो हमारे पास एवरेज अडल्ट कफ है वो हमारे पास 12 to 14 cm वाइड होता है हमारे पास, ठीक है। फिर किस तरह उसको हमारे पास बांधना, ये एक प्रोसेस है, आपको पता होना चाहिए कि हमारे पास पेशेंट को आपने किस तरह जो हमारे पास फाइगोमिनोमीटर का कफ है उसको किस तरह बांधना, किस तरह आपने इसको मेजर करना है हमारे पास, ठीक है। हैज़ 1 साउंड है, हार्ट की साउंड है, क्लोजर ऑफ द मैरिटल एंड द ट्राइकस्पिड वाल्व के होने से होती है। S2 साउंड होती है एरोटिकल पेनवेनिक वाल्व के होने से। इसके अलावा डिफरेंट तरह के हमारे पास एरोटिक एरिया पर राइट साइड इंटरकोस्टल्स वे पल्मोनिक एरिया में सेंटर इंटरकोस्टल ट्राई करते हैं, करने से आपको साउंड्स आपको सुनाई देंगे हमारे पास, ठीक है, अस्कल्टेशन करने से। फिर कुछ अब नॉर्मल साइंड है जिन्हें हमारे पास मर्मर और स्टेनोसिस कहते हैं हमारे पास। जब हमारे पास हार्ट के वॉल्स के कोई ना कोई इशू होगा तो इसके जरिए से जो अब नॉर्मल साउंड है मर्मर साउंड कहते हैं हमारे पास, ठीक है। और फिर हमने मेजर करना है हमारे पास पल्स प्रेशर। द पल्स प्रेशर द डिफरेंट बिटवीन द सिस्टोलिक एंड डायसिस्टोलिक प्रेशर इज नोन एज द पल्स प्रेशर। अगर पल्स प्रेशर में कोई ना कोई डिफरेंस होगा तो इसका मतलब पेशेंट को कोई ना कोई हार्ट की प्रॉब्लम है। अगर ये एलिवेटेड है तो इसका मतलब कि स्ट्रोक वॉल्यूम ज़्यादा है पेशेंट को, या तो एंजाइटी है, या फिर पेशेंट एक्सेल या ब्रेटी कार्डियम है। बट डिक्रीज है तो इसका मतलब कि एबनॉर्मल कंडीशन है, रिड्यूस स्ट्रोक वॉल्यूम है पेशेंट को, बैकअप पे कोई शॉक है, हार्ट फेलियर, तो इस तरह का प्रॉब्लम है। फिर हमने ऑटोस्टैटिक हाइपोटेंशन मालूम करना, एकदम से पेशेंट को उठाना और बिठाना, और फिर हमारे पास अगर ब्लड प्रेशर ड्रॉप करता है तो इसका मतलब कि ऑटोस्टैटिक हाइपोटेंशन है। फिर आर्टीरियल पल्सेस को आपने चेक करना है हमारे पास, ठीक है, जो पल्स है उसका रिदम क्या है, क्वालिटी क्या है हमारे पास, ठीक है। क्वालिटी एम्पलीट्यूड में चेक करना है कि हमारे पास एब्सेंट है, डैमेजिंग पल है, कॉन्टिन्यूस आ रही है कि नहीं आ रही है हमारे पास, ठीक है। और फिर हमारे पास पेशेंट के पल्स को चेक करने के लिए भी हमारे पास एक पैरामीटर है जिसे हमारे पास 0 to 4 पे डिवाइड किया। 1 का मतलब पल्स होती है वो बिल्कुल एबसेंट है हमारे पास, नो पैल्पेबल, और एबसेंट है हमारे, प्लस 1 का मतलब वीक है हमारे पास। तो इसी तरह ये भी इंपॉर्टेंट पैरामीटर है कि पल्स को असेस करते हुए आपने कौन से पैरामीटर को यूज़ करना है। अगर प्लस 4 है तो मतलब स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग पल्स आ रही है। फिर हमने हार्ट की हमारे पास रिपोर्ट करवाएंगे जिसमें एजेक्शन फ्रैक्शन है। एजेक्शन फ्रैक्शन क्या प्रेजेंट करता है कि हमारे पास कितना ब्लड हार्ट से पम्प्ड आउट हो रहा है ईच बीट में। हमारे पास नॉर्मली जो एजेक्शन फ्रैक्शन 70% होता है, अगर 55 से कम है तो इसका मतलब पेशेंट का जो ब्लड सप्लाई करा पूरे ब्लड हार्ट जो ब्लड सप्लाई करता है पूरी बॉडी की तरफ वो इसका आउटपुट कम है हमारे पास। तो इसका मतलब क्या पेशेंट का कोई ना कोई हार्ट का मसला आ रहा है हमारे पास, ठीक है। फिर हार्ट की एक्टिविटीज को मैय करने के हम ECG रिकॉर्डेड करते हैं हमारे पास। ECG आपको पता है कि PQRS कॉम्प्लेक्स हो जाता है हमारे पास, ठीक है। पी जो एट्रियल पोलराइजेशन QRS कॉम्प्लेक्स होते हैं वो वेंटिकुलर की हमारे पास मूवमेंट की वजह से आते हैं हमारे पास, ठीक है। और RT जो होते हैं वो वेंटिकुलर रिपोलराइजेशन की वजह से होते हैं। तो नॉर्मल आपको पता होना चाहिए कि हमारे पास ECG की लीड कौन कौन सी है, इसकी नॉर्मल प्लेसमेंट कितनी है। ये डायग्राम में आपको नजर आ रहा है कि हमारे पास, ठीक है, नॉर्मल ECG की लीड कितनी होती है, 12 लीड होती है हमारे पास, आर्म लीड कितनी होती है, चेस्ट लीड कितनी है, उसको कहाँ कहाँ आपने प्लेस करना है। ये आपको डायग्राम में दिख रहा है, ये आपको नजर आने चाहिए कि कहाँ कहाँ होनी चाहिए हमारे पास, ठीक है, ECG की लीड्स आ जाती है। नेक्स्ट RT का आउटपुट है, स्ट्रोक वॉल्यूम को हमने मेजर करना है। प्री लोड और आफ्टर लोड का देखना है हमारे पास। और बाद दफ़ा ऐसा जो कोई ना कोई प्रॉब्लम होती है जो साउंड होती है वो सही तौर पर नहीं आती है हमारे पास, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपने की बुक में है तो आपने इसको पढ़ना है हमारे पास, ठीक है। अब नॉर्मल साउंड कब आती है, क्या क्या है हमारे पास, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास मर्मर है हमारे पास, ठीक है। मर्मर साउंड जो हार्ट की डिस्क्राइब टाइम होता है, लोकेशन वगैरह चेक करनी है कि हमारे पास कब मर्मर साउंड आ रही है, नॉर्मलिटी कितनी करनी है। फिर डायग्नोस्टिक एवेल्यूशन, हम टेस्ट कौन कौन से कराएंगे अगर पेशेंट आप हार्ट प्रॉब्लम के साथ आ रहे हैं हमारे पास, ठीक है। इसमें कार्डिक एंजाइम एनालिसिस करवाएंगे हमारे पास, ठीक है। इसमें प्लाज्मा कार्डियो कार्डिक एंजाइम है जाते हैं वो हमारे पास चेक करवाएंगे हमारे पास, ठीक है। क्रिएटिनिन काइनेज के लेवल को हमारे पास चेक करेंगे, लैक्टेट डिहाइड्रोजिनेज को चेक करेंगे, मायोग्लोबिन प्रोटीन्स के टेस्ट, ये सारे ब्लड के टेस्ट हम ट्रोपाई करवाएंगे हमारे पास, ठीक है। ट्रोपाई की नॉर्मल वैल्यू आपको पता होनी चाहिए हमारे पास, ठीक है। और जब डिजीज़ होती है कितने देर में कोई रेज कर जाता है तो ये आपको पता होनी चाहिए कि हमारे पास ट्रोपाई की नॉर्मल क्या है। फिर पेशेंट के लिपिड प्रोफाइल करवाएंगे, इसमें कोलेस्ट्रॉल का लेवल चेक करेंगे, LDL का चेक करेंगे, HDL का लेवल चेक करेंगे हमारे पास, ठीक है। नॉर्मल वैल्यू आपको
पता होनी चाहिए। आप सबने एक असाइनमेंट क्या करनी है, हमारे पास ठीक है पेशेंट की लिपिड प्रोफाइल की रिपोर्ट लेके आनी है हमारे पास ठीक है। और इसमें आपने देखना है कि हमारे पास इसकी नॉर्मल वैल्यू, कोलेस्ट्रॉल की नॉर्मल वैल्यू बॉडी में कितनी होती है, LDL की नॉर्मल वैल्यू और HDL की नॉर्मल वैल्यू कितनी है, और कौन बॉडी के लिए सही है और कौन से बॉडी के लिए सही नहीं है, ये चेक करना है आपने हमारे पास ठीक है। और नेक्स्ट आपने हमारे पास ठीक है सीरम इलेक्ट्रोलाइट लेवल के बॉडी में सोडियम पोटाशियम कैल्शियम कितना है, ब्लड यूरिन नाइट्रोजन का लेवल ग्लूकोज का लेवल करना है, फिर पेशेंट को कोगुलेशन स्टडी, कोगुलेशन स्टडी से APTT PTT करना है, INR टेस्ट करवाने हमारे पास ठीक है, जिससे हमें पता चलेगा कि पेशेंट का APTT और PTT लेवल क्या है हमारे पास ठीक है। और फिर मैं हेमेटोलॉजिकल पेशेंट की CBC चेक करवाएंगे और इसे पता चलेगा। इसके अलावा डिफरेंट तरह के टेस्ट करवाएंगे जिसमें चेस्ट एक्सरे है, फ्लोरोस्कोपी है, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी है, टेलीमेट्री टेस्ट है, तो ये डिफरेंट तरह के पेशेंट के अकॉर्डिंग टू डिजीज़ पेशेंट के आप टेस्ट करवाओगे हमारे पास ठीक है। फिर कार्डिक स्ट्रेस टेस्टिंग है, कॉर्नी आर्टरी डायलेट द फोर्थ, इसमें हम क्या कहते हैं पेशेंट को कोई ना कोई एक्सरसाइज वगैरह करते हैं, स्ट्रेस वगैरह देते हैं, तो इसमें फिर पेशेंट के कार्डिक एंजाइम्स को चेक करते हैं हमारे पास ठीक है। तो इतनी कैपेसिटी है, दैट्स ऑल अबाउट द हिस्ट्री ऑफ द कार्डियोवास्कुलर सिस्टम आ जाते हैं हमारे पास ठीक है। तो दिस इज़ द नॉर्मल हिस्ट्री ऑफ द कार्डियोवास्कुलर सिस्टम इफ द पेशेंट इज कम विद द कार्डियोवास्कुलर, तो ये वाले क्वेश्चन आपने पेशेंट से पूछते हैं, ये फिजिकल पैरामीटर आपने चेक करने हैं हमारे पास, ये आपने टेस्ट करवाने हैं हमारे पास से।